Today, Aichavi Gupta welcomes you in today's session. In the previous section, we were discussing about force, types of forces, and I have given you a worksheet on types of on force. Now, see, the first question is an object is moving in a straight path, is in dash motion. Ek object jo straight path move karta hai, so kaun sa motion kehte hain? That is rectilinear motion. Now, to keep an object in motion, what is being applied? Aap ek object ko motion mein rakh rahe ho, to aapko kya apply karna pad raha hai? That is force. The earth revolves around the sun is in dash motion. The earth jo earth hai wo revolve kare sun ke around kaun se motion mein hai? Revolutionary motion. Now next question is state true false. A force can act on an object with or without being in contact. Kya ek object pe force lag sakti hai? Touch mein rehne pe, contact mein rehne pe ya contact mein nahi rehne pe? Sahi hai galat hai? Bilkul sahi hai. Kyun? Kyunki humne padhi thi ki do type ki force hoti hai, contact and non-contact force. Now the force exerted by a charged body on another charged body or uncharged body, वो कौन सी force है जो एक charged body और एक uncharged body पर लगती है? क्या वो gravitational force है? क्या वो gravitational force है? नहीं, that is your electrostatic force. तो ये statement गलत हो गया. Magnetic force is a contact force. क्या magnetic force contact force है? नहीं, वो एक non-contact force है. Now next question is, two persons are playing force on two opposite sides. दो persons हैं, वो दोनों अपोजिट साइड पे फोर्स लगा रहे हैं. ठीक, काट के अपोजिट साइड पे फोर्स लगा रहे हैं. अपोजिट डायरेक्शन में नहीं, काट के अपोजिट साइड पे, एक इधर और एक इधर. नाउ द कार्ट स्टिल मूव्स विद द सेम स्पीड इन द सेम डायरेक्शन. वो कार्ट सेम स्पीड से सेम डायरेक्शन में मूव कर रही है, सेम डायरेक्शन में और सेम स्पीड से मूव कर रही है. व्हाट डू इन्फर अबाउट द मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन ऑफ द फोर्स अप्लाइड. कितनी मैग्नीट्यूड और कितनी डायरेक्शन से फोर्स अप्लाई की जा रही है. नाउ सी, suppose this is a point A and this is a point B. Fine, this is a point A and this is a point B. Now what will happen? He is applying a force of say 90 newton and he is applying a force of 70 newton. Fine, जब ये force 70 newton की apply कर रहे हैं and ये force 90 newton की apply कर रहे हैं, तो total force कितनी हुई? 70 plus 90. क्यों? क्योंकि दोनों same direction में force apply कर रहे हैं. दोनों सेम डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, तो 70 plus 90 is 160 newton. और कार्ट किस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन फोर्स ज़्यादा, दैट इज 90 newton. एंड 90 newton इस डायरेक्शन में लग रही है, तो कार्ट भी इस डायरेक्शन मूव अप्लाई करेगी और मूव करेगी. और नेक्स्ट क्वेश्चन इज, एवरी ड्रॉप फ्रॉम टैप मूव डाउनवर्ड्स. हर एक ड्रॉप जो टैप से गिरती है वो नीचे की तरफ मूव करती है. उसको किस लिए मूव करती है? ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स. ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स. Now two forces are playing together when a weight lifter is uplifting a 250 newton dumbbell. एक weight lifter है 250 newton का weight dumbbell उठा रहा है, तो उस पर दो forces लग रहे हैं. कौन सी? Muscular and gravitational force. Muscular and gravitational force. Next question is, आपको बताना है यहाँ पर कौन सी force लग रही है और किस direction में object move करेगा और total force कितनी है. दो examples हमने आपको करके दिए हुए हैं. First is कि यहाँ पर 60 newton की force है, यहाँ पर 10 न्यूटन की फोर्स है. आपको पता है नेट फोर्स निकालने के लिए हम क्या करते हैं? बिगर में से छोटा माइनस करते हैं, बिगर माइनस स्मॉलर. तो 60 minus 10 is 50 newton. अनबैलेंस्ड फोर्स है तो ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में मूव करेगा. नाउ नेक्स्ट, 10 newton की फोर्स इधर लग रही है, 10 newton की फोर्स इधर लग रही है. ऑब्जेक्ट मूव नहीं करेगा क्योंकि दोनों डायरेक्शन में सेम फोर्स लग रहा है, बट वो अपोजिट डायरेक्शन में है, तो ऑब्जेक्ट कहाँ पर हो गया? बैलेंस हो गया, स्टेशनरी. ऑब्जेक्ट मूव नहीं करेगा. थर्ड एग्जाम्पल, इसकी 50 newton की फोर्स है इधर, 40 newton की फोर्स है इधर. नो, 50 minus 10 40 is 10. किस डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट मूव करेगा? 50 newton की डायरेक्शन में. नेक्स्ट, 30 newton and 100 newton क्या करेंगे? 100 minus 30 70 newton. मूव इन द डायरेक्शन ऑफ 100 newton. क्यों? क्योंकि 100 newton की फोर्स ज़्यादा है. नो, 445 minus 145 सेम, माइनस किया 300 newton. इस डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट मूव करेगा क्योंकि यहाँ पे ऑब्जेक्ट में फोर्स ज़्यादा लग रही है. 650 newton and 15 newton कहाँ मूव कर रहा है? 650 minus 15 is 535 newton. इस सेक्शन में फोर्स ज़्यादा, तो ऑब्जेक्ट भी इधर ही मूव करेगा. नाउ नेक्स्ट इज, डिफरेंशिएट बिटवीन कॉन्टैक्ट एंड नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स. कॉन्टैक्ट फोर्स, नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स, एक्सप्लेनेशन दे रखा है. नाउ डिपिक थ्रू फ्लो चार्ट टाइप्स ऑफ फोर्स. टाइप्स ऑफ फोर्स कितनी थी? कॉन्टैक्ट एंड नॉन कॉन्टैक्ट. उनके फर्दर टाइप्स है मस्कुलर फोर्स, फ्रिक्शनल फोर्स, आई होप ये आपको याद होगा. नाउ मैग्नेटिक फोर्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एंड ग्रेविटेशनल फोर्स.
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले आप एक बार इनको देख लीजिए ध्यान से. नाउ नेक्स्ट, एक्सपैंड एसआई यूनिट. एसआई यूनिट क्या था? इंटरनेशनल स्टैंडर्ड यूनिट. एसआई की फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेशनल स्टैंडर्ड यूनिट. हु डिस्कवर्ड ग्रेविटेशन फोर्स? ग्रेविटेशन फोर्स किसने डिस्कवर किया था? हमने पढ़ा था, दैट इज इसाक न्यूटन. दैट इज इसाक न्यूटन. नाउ व्हेन अ कार इज एट अ सेम प्लेस, अगर एक कार सेम प्लेस पे है फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, एक ही प्लेस पे बहुत देर तक रुकी हुई है, वहाँ पे कौन सा मोशन है? स्टेशनरी मोशन. हमने पढ़ा था ना कि ऑब्जेक्ट अगर पार्किंग लॉट में पार्क है तो वो मूव नहीं कर रहा, बट उसका टाइम जा रहा है, दैट इज स्टेशनरी मोशन. नेम द टाइप ऑफ फोर्स दैट एक्ट्स हियर. यहाँ पे कौन सा फोर्स लग रहा है कार को रोकने में? दैट इज फ्रिक्शनल फोर्स, क्योंकि वो कॉन्टैक्ट में है. द कार का व्हील और कार रोड से कॉन्टैक्ट में है, तो वहाँ पे कौन सी फोर्स लग रही है? फ्रिक्शनल फोर्स. दैट्स ऑल फॉर टुडे. आई होप आपको ये वर्कशीट क्लियर हो गई है.